अगर तुम नहीं मानते हो तो मैं तुम्हें आज पिताजी को लाल बाग में ले चलता हूँ। चलो जहाँ पिताजी का 14 कोस का लाल बाग है, चलो मैं तुमको दिखाता हूँ। भाई और कितने दूर रह गए, बस आ चुके हैं मेरे भाई। ये देखो यही पिताजी का लाल बाग है। आप पश्चिम का ओर घूमेंगे, मैं पूरब का ओर लाल बगीचा क्यों मेरे भाई। भाई जगलिया तुम्हें क्या मिला रे? कुछ नहीं भैया। जंगली देखो मैं तुमसे तुमको बाघ के अंदर से जमीन के ऊपर से कुछ उठाते हुए देखा हूं। जी नहीं भैया। देखो जंगली दिखाओ, ये हाथ दिखाओ। जंगलिया तुम झूठ मत बोलो। देखो मैं तुमको देखा हूँ अपने आंखों से। भैया जी आप जिधर दिए सामान दिया को चुराया नहीं जाता है। भैया एक पका हुआ पेड़ से आम गिरा, समझ गए ना क्या यह आम मिला है मेरे भाई? तुमको आम मिल गया, लाओ मुझे दे दो। नहीं यह आम मैं कभी नहीं आपको दे सकता। देखो जंगलिया ये आम मुझे दे दो, ये आम मैं अपने माँ को लेने जाऊंगा, मेरी माँ ये आम खाएगी। यह आम ना आपकी माँ खाएगी ना मेरी माँ खाएगी, ना आपको पिताजी खाएंगे ना मेरे पिताजी खाएंगे। 2 पल का जिंदगी मेरी दादी माँ को है, जब यह आम लेकर मैं दादी माँ के पहमहल में जाऊंगा, जब दादी माँ को आम दूंगा, जंगलिया जंगली जंगली दादी के महा मेरे भाई। देखो जिद मत करो, मेरी माँ सोना खाएगी आम मुझे दे दो। मैं कभी नहीं दूंगा, यह आम मेरी दादी माँ खाएगी। मेरे भाई फिर से मैं कहता हूँ जिद मत करो, यह आम मुझे दे दो। तुम अगर ना दूं तो क्या कर लोगे? मेरे भाई देखो मैं तुमको बहुत मानता हूँ, ज्यादा जिद करने से अच्छा नहीं होता।
आम मुझे दे दो। मैं भी आपको बहुत मानता हूँ, आम मिला मुझको, आम दे दूँ आपको, या कहा का रीत है? नहीं दोगे आम, नहीं दोगे कभी नहीं। रजंगलिया रम्मार हम बिकता तू रंगो, रम्मार हम मिटा तू रंगा यार लाल बगिया, कायर लाल भगिया। मैं बार बार कहता हूं आम नहीं देगा भैया, अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा, मैं अभी भी आपको बड़े भाई आप पिता समान मानता हूं, आप यह आम मुझे दे देंगे। फिर वही बात, मैं कहता हूं ये मेरिया ये माम राज रानी महारानी मेरी माँ सोना खाएगी। अच्छा आप जानते हैं किस प्रकार से मेरे चाचा देवनंदन मेरे बाबूजी को कहते थे कि जय सनप्पा सही वही सनप्पा जय सनप्पा बेटा। मैं कुछ नहीं जानता, समझा रहा हूँ, आप अगर समझदार हैं तो यह आम मुझे दे देंगे। नहीं आम दोगे लास्ट ऐसा होगा वो होगा संग्राम, बाकी आपके पास अच्छा नहीं किया पापी, तुम नहीं जानते बड़े के ऊपर हाथ उठाने से इसका अंजाम क्या होता है। मुझे तुम पटक कर मार कर आम छीन कर ले गया, ये बात मैं अभी मैं अपनी माँ सोना से जाकर कहूंगा। माँ बेटा जंगलिया
मादीपुर स्कूल पढ़ने गया, अभी तक लौट के नहीं आया है। ये जैसे पपिहरा जो पेराया बजो है, पाये कीरे किए सेवा दिया के भूल, ये वैसे हमारा हिया ये जो हती बाबुआ रे जावो रे दुलारुआ बेटा। मैं माधोपुर स्कूल से संपर्क करा रहा था, मेरे साथ मेरे भाई जंगलिया था, आते आते रास्ते में चौराहा मिल गया, जंगली पूछ बैठा, भाई हर रोज एक रास्ते से जाते हैं आते हैं, ये यहाँ का रास्ता चारों तरफ का है, ये रास्ता कहाँ कहाँ की ओर जाते हैं। माँ मैं बोला उसे, ये रास्ता नदी की ओर जाते हैं, ये रास्ता मोहब्बा की ओर जाते हैं, ये रास्ता जंगल की ओर जाते हैं, ये रास्ता मेरे पिताजी तेरे पिताजी का लाल बाग है उसकी ओर जा रहे हैं। माँ जंगलिया जिद कर दिया, भाई चलो लाल बाग देखेंगे। माँ लाल बाग में उसे ले गया, लाल बाग घूमते घूमते जंगलिया को एक पक्का हुआ आम मिल गया। माँ क्या लाल बाग में एक आम मिला? हाँ माँ, मैं जंगलिया से कहने लगा, मेरे भाई आम तुमको मिल गया, ये आम मुझे दे दो, ये आम मेरी माँ सोना खाएगी। क्यों नहीं डल, सही कहा। माँ वो जंगलिया छोकरा मुझसे जिद करने लगा, ये आम न तेरी माँ खाएगी न मेरी माँ खाएगी, ये आम दादी माँ खाएगी। मैंने उसे जबरदस्ती आम को छीन लिया। माँ फिर उसे मैं बोला, जंगलिया तुम चले जाओ, ये आम लेकर मैं माँ को महल में जा रहा हूँ। जैसे मैं तुम्हारे पास आम लेकर आ रहा था, जंगलिया पटक कर आम छीन लिया।
जी है कैसे हाँ मती अभी नागारा मोहबा में नगे माँ बेकूफ जंगलिया मुझे जमीन पर पटक पटक के मारा माँ नहीं बेटा तुम मत रो बेटा माँ तुम जाओ महल में आने दो उस छोकरा जंगलिया को मैंने अपनी जूती से उसे नहीं मारा तो मेरी नाम ना दूँ सोना नहीं ठीक है माँ बेटा तुम मत घबराओ हाँ माँ महल में वो छोकरा को जाने दो क्या जंगलिया को इतना हिम्मत कि मेरे बेटा पर हाथ चलाया मैं उसे छोड़ूंगी नहीं ये दुश्मन जब जन्म लिया शहर मोहब्बा में मैंने जन्मते उसे मार डालने की कोशिश किया मैंने बस बारी में फेंका दिया ये दुश्मन मर जाएंगे मेरे बेटा इंदल को जुग जुग राज होगा लेकिन न जाने ये दुश्मन मेला पत्थर में मिल गया फिर देवर जी सारे मोहब्बा ले आया उसे लेकिन इस बार इस दुश्मन को छोड़ूंगी नहीं ये वही सब कहूं था हमर बेटा बड़का ई छौरा जंगलिया छोटका छोट भागा हमरा बेटा के मारा बलाल छौरा कहावत में नहीं छाय कि जेठ भेल छोट पैसा खेल नमहर याने तो उस दुश्मन को मैं छोड़ूंगी नहीं बेटा जंगलिया बेटा चली बगीचा को चली तर देख कर मेरा कलेजा बेटा चुप चुप के दिल ले लिया ऐसा दिलावर कौन है पता नहीं चल रहा है बेटा जंगलिया तेरी दिल की अंदर बाती इसी कौन माँ जब हम दोनों भाई माधेपुर स्कूल से पढ़ के आ रहे थे चौबटिया पर आए भैया जी से बताएं कि भैया जी एक ही रास्ते से रोज लाते हैं एक ही रास्ते से ले जा रहे हैं भैया ने बताने लगा जंगली यह रास्ता जहां मेरे पिताजी तेरे पिताजी लाल बाग बनाए हैं वह लाल बाग को जाते हैं माँ मैंने उतना ही में जिदर दिया जब लाल बाग गए एक पेड़ से पका हुआ आम गिरा मैंने उठा लिया भैया ने बोलने लगा जंगली यह आम मुझे दे दो यह आम मेरी माँ सोना खाएगी सबसे बड़ी मेरी माँ है यह आम मेरी माँ सोना खाएगी फिर क्या हुआ बेटा लेकिन मैंने भैया से समझाए भैया जी यह आम न हम खाएंगे न आप खाइएगा न आपकी माँ खाएगी न मेरी माँ खाएगी ना आपका पिताजी खाएंगे
ना मेरे पिताजी खाएंगे। दो पल का जिंदगी मेरी दादी माँ को है, यह आम दादी माँ के लिए ले जाऊंगा। लेकिन माँ भैया ने जिदार दिया, यहो काटा करा रमई या लाला बाजिया बीका जमलिया या बाजा का या धा करा दोनों भाई इंद्रजा यहो काटा करा रमई बेटा चलिया माँ मारा चमेटा भैया तोरे बेटा